नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। आज मैं आपका मेरा फार्मेसी ऐसा चैनल में तहे दिल से स्वागत करता हूँ। क्या आप भी सर्दी, जुकाम, खांसी और गले में होने वाली खराश की समस्याओं से परेशान हैं और आप चाहते हैं कि इस समस्या का हल प्राकृतिक तरीके से निकले? तो आज मैं आपके सामने यूनानी पद्धति से बना हमदर्द के जोशीना सिरप के बारे में कुछ बताने जा रहा हूँ। आप अगर छाती में हो रही जकड़न, नाक में हो रही सूजन और खांसी से परेशान रहते हैं और आप चाहते हैं कि आपको बिना प्रिजर्वेटिव्स मिला या कोई नशीले फॉर्मूले से बना सिरप को आप ना लेकर प्राकृतिक तौर पे बने सिरप को अगर आप लेना चाहते हैं तो आप जोशीना ले सकते हैं। अगर आप नहीं जानते हैं तो मैं आपको बता कि यह सिरप किन परिस्थितियों में लेने योग्य है और यह किन समस्याओं को नियंत्रण करने, उनकी रोकथाम करने और सुधार लाने में काफ़ी मददगार है, जैसा कि बढ़ती हुई खांसी को रोकने में, गले में हो रही खराश को ख़त्म करने में, सांस लेने में हो रही परेशानियों को दूर करने में, मिर्गी के उपचार में, कैंसर के लक्षणों को कम करने में, मोटापे से संबंधित समस्याओं को दूर करने में और भी कई समस्याओं को हल करने में इसका इस्तेमाल करा जाता है। मान लीजिए कि अगर आप गुर्दे की समस्या से ग्रस्त हैं तो आपको सिरप का इस्तेमाल अपने चिकित्सक से पूछकर करना चाहिए। अगर आपको हाई ब्लड प्रेशर रहता है तो आपको सिरप का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसमें पाए जाने वाले तत्व हैं रोगन तुलसी, दमाबूटी, सेत पुदीना आदि। इसको आप हाइड्रोकॉर्टिसोन, ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स, पेडिसोलोन के साथ नहीं ले सकते हैं, क्योंकि यह इनके साथ इंटरेक्शन करके दुष्प्रभाव भी दिखा सकता है। मुझे उम्मीद है कि आपको जोशीना सिरप के बारे में दी गई जानकारी काफ़ी फायदेमंद लगी होगी। आप अपना विश्वास ऐसे ही मेरे साथ बनाए रखिएगा। हंसते रहिएगा, हंसाते रहिएगा। धन्यवाद।